पुरुष निर्भाव निर्वैर काल मुहूर्त अजूनी सहगम गुरप्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच ज्यो बुलावे त्यों बोलें स्वामी कुदरत कवन हमारी साध संग नानक जस गायो जो प्रभु की अत प्यारी मुख चरै शास्त्र खट पिंग ग्रंथ जाय अंध लखा बदरो सुनाए जो काल कृपा कराय राजान राज पानान पान देवान देव उपमा महान चवर तखत शतर दे मालक परम सतगुरु साहेब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की पावन हजूरी विच हाजा साहब सरवण करन लई इकत्र होए गुरु साध संगत जी सारे गुरमुख प्यारे माई भाई बजुर्ग बच्चे गुरु पातशाह जी की बख्शिश कीती हुई फतेह प्रवान करो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। दास तो पहला आप जी सतगुरु पातशाह दे दर कर तो वरसाए हुए गुरु के कीर्तनिया पासों इलाही बाणी का कीर्तन सरवण कर रहे सौ। दास नु हुक्म होया है कुछ समय लई आप जी नाल पावन बाणी की रोशनी विच विचार साझे किए जा। जो असी इस पवित्र बाणी को पढ़ते हाँ तो साडे सामने बहुत सारे सवाल आके खड़े हो जाते हैं जिन्हों का समाधान बाणी को है पर साढ़े कोई नहीं। जे साढ़े ते सवाल करके पूछा गया है कि तुसी कौन हो ये साडा जवाब की होगा साढ़े कोल जवाब विच माता पिता का दिता हुआ एक नाम है। असी उस पूछण वाले व्यक्ति नूं अपना नाम दसांगे कि मैं फलाना हाँ। वो व्यक्ति फिर सवाल करे कि नहीं मैं तुहाडा नाम नहीं पूछया मैं तो यह पूछदा भी तुसी कौन हो। फिर असी अपने पिता का नाम गली महल्ले का नाम जात बरादरी सब दस देंगे। वो व्यक्ति फिर यह गल कहे कि नहीं जो तुसी जवाब दे रहे हो उस नाल मेरी तसल्ली नहीं है मैं तुहानू यह पूछदा भी तुसी कौन हो।
ਅਸੀਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਬੰਦਾ ਮੂਰਖ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਗਲੀ ਮਹੱਲਾ ਜਾਤ ਬਰਾਦਰੀ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਭ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਕੌਣ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਉਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਸਨੂੰ ਪਾਗਲ ਸਮਝ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਇਹ ਸਵਾਲ ਯਥਾਰਥ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਸਦੇ ਸਵਾਲ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਬਾਕੀ ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸੰਸਾਰ 'ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਸਿੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਗਿਆਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਦੇਣ ਦਿੱਤੀ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਆਪੇ 'ਤੇ ਆਈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕੇ। ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਐਸਾ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦਾ ਯਤਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ। ਸਹੀ ਮਾਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਹੀ ਈਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਪੜ੍ਹਦੇ, ਗਾਉਂਦੇ, ਕਥਦੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਕੁਝ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਜੀਵ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਤੂੰ ਈਸ਼ਵਰ ਦੇ ਰਹੱਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਈਸ਼ਵਰ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਪਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਤੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹਦੇ ਦੇਖਣ ਦੀ ਹੱਦ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਹੱਦ ਹੈ, ਇਹਦੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਹੱਦ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਹੱਦ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਹੱਦ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕੁਝ ਕਰ ਲੈਣ ਦੀ ਸੀਮਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਸੀਮਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਨਹੀਂ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਐਸੇ ਸਵਾਲ ਹੋਏ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪ ਈਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਬੇਅੰਤ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਆਖਿਰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਅੰਤ ਹੋਏਗਾ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਨਹੀਂ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਗਏ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨ ਹੈ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਆ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾ ਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲ ਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਏ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੇ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਇਆ। ਇੱਥੇ ਅੰਤ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਅਖੀਰ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਆਪੇ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਹੀ ਈਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋ ਤਾਂ ਐਸੇ ਬਚਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਾਹੇ ਦੇ ਬਨ ਖੋਜਣ ਜਾਈ, ਸਰਬ ਨਿਵਾਸੀ ਸਦਾ ਅਨੇਕਾ, ਤੋਹੀ ਸੰਗ ਸਮਾਈ, ਪਹੁ ਮਦ ਜਿਉਂ ਬਾਸ ਬਸਤ ਹੈ, ਮੁਕਰ ਮਾਹ ਜੈਸੇ ਸ਼ਾਈ, ਤੈਸੇ ਹੀ ਹਰ ਬਸੇ ਨਿਰੰਤਰ, ਘੱਟ ਹੀ ਖੋਜੋ ਭਾਈ, ਬਾਹਰ ਭੀਤਰ ਇੱਕੋ ਜਨ, ਇਹ ਗੁਰ ਗਿਆਨ ਬਤਾਈ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਿਨ ਆਪਾ ਚੀਨੇ, ਮਿਟੇ ਨਾ ਰਾਮ ਕੀ ਕਾਜ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਭੁਲੇਖੇ ਦੀ ਕਾਲਖ ਅੰਦਰੋਂ ਮਿਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਬਾਣੀ 'ਚ ਬਚਨ ਕਹੇ ਕਿ ਬੰਦੇ ਖੋਜ ਦਿਲ ਹਰ ਰੋਜ਼, ਨਾ ਫਿਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਮਾਹੇ, ਇਹ ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਲਾ, ਦਸਤਗੀਰੀ ਨਾਹੀਂ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਜਾਦੂਗਰ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ, ਇਹ ਪਕੜੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਗਰ ਤੂੰ ਈਸ਼ਵਰ ਦਾ ਟੁੰਡਾਊ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ। ਐਸੇ ਬਚਨ ਵੀ ਬਾਣੀ ਚਾਹੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਗਰੀਬਾਨ ਮੈਂ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਕਰ ਦੇਖ। ਅਫਸੋਸ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ
कि असी ईश्वर दे टडाऊ ही नहीं हाँ, असी नहीं टुणदे। साडियां ख्वाहिशां, साडे जीवन दियां लोड़ां, साडियां मंगां, साडियां मजबूरियां, क्योंकि असी संसार च रहिंदे हाँ, ਉਹ ਕੁਝ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਈਸ਼ਵਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ। ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਦਾਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਕੱਲਾ ਨਾਮ ਮੰਗਦੇ ਹੋ? ਨਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ ਨਾ। ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਧਨ ਮੰਗਦੇ ਹੋ, ਪਦਾਰਥ ਮੰਗਦੇ ਹੋ, ਮਕਾਨ ਮੰਗਦੇ ਹੋ, ਪੁੱਤਰ ਮੰਗਦੇ ਹੋ, ਸੁੱਖ ਮੰਗਦੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਜੋ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੰਗੇ। ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਾਮ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਤਮ ਹੈ, ਪਰ ਕਿੰਨੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ? ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਸ ਸੰਸਾਰ 'ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਿਰਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਕਿ ਨਾਮ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਿਰਣਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਾਮ ਦੇਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਕਦੇ ਨਾ ਖੁੱਲਦੀਆਂ। ਕਦੇ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਐਸਾ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਆਓ ਮੈਂ ਨਾਮ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਥੀ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਆਓ ਨਾਮ ਲੈਣ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਫਲਾਣੇ ਕੋਲ। ਨਾਮ ਕਿਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ। ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸੋਚਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ। ਨਾਮ ਯਾਨੀ ਈਸ਼ਵਰ, ਉਹਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਗੋਡ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਧਵ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਬੀਠਲ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਭਗਵਾਨ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਰਾਮ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਹਰੀ ਕਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਗੋਪਾਲ ਕਹੋ, ਉਹ ਨਾਮ ਹੈ। ਨਾਮ ਦਾ ਨਿਵਾਸ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਆਖਰ ਤਾਂ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾਮ ਖੋਜਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਨਾਮ ਕਿਸੇ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬਜ਼ਾਰੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਗਏ, ਜੋ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਲੈ ਲਈ, ਕਦੇ ਗਰੋਸਰੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਗਏ, ਜੋ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਲੈ ਲਿਆ। ਉਹ ਨਾਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ? ਨਾਮ ਇੱਕ ਖੋਜ ਹੈ ਜੋ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਵਿੱਚ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ। ਪਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਇਹ ਬਚਨ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਜੋ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡੇ ਸੋਈ ਪਿੰਡੇ, ਜੋ ਖੋਜੈ ਸੋ ਪਾਵੈ। ਅਫਸੋਸ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਖੋਜ ਲਈ ਨਿਕਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਐਸੇ ਬਚਨ ਬਾਣੀ 'ਚ ਕਹਿ ਕੇ ਦਿੰਦੇ, ਖੋਜ ਦਿਲ ਹਰ ਰੋਜ਼, ਨਾ ਫਿਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਮਾਏ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਖੋਜ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਮਿਲੇਗਾ। ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ, ਤੂੰ ਨਿਤ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨੌਨਿਦ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪ੍ਰਭ ਕਾ ਨਾਮ ਦੇਹੀ ਮੈਂ ਇਸ ਕਾ ਵਿਸਰਾਮ। ਪਰ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਸ ਦੀ ਤੂੰ ਗੱਲ ਬਾਣੀ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਜਿਸ ਦਾ ਤੂੰ ਕੰਡਾਊ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੀ ਤੂੰ ਖੋਜ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਤੂੰ ਉਸ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ ਨੇਤਰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕਿ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਨਿਵਾਸ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਤੂੰ ਘੰਟਾ, ਦੋ ਘੰਟੇ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ, ਕਦੇ ਤੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠਿਆ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਕੇ ਲੱਭ ਲੈ। ਮੈਂ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਣੀ ਦਾ ਬੋਧ ਬਖਸ਼ੇ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਬਾਣੀ ਦਾ ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਣੀ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਉਸਦਾ ਨਿਵਾਸ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਦੱਸ ਕੇ ਚਲਿਆ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਪਰ ਖੋਜਣਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ। ਸਰੀਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ, ਖੋਜੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੋਜ ਕੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਨੂੰ ਖੋਜਣਾ ਪਏਗਾ। ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਨਿਵਾਸ ਕਰਦਾ ਹੈ,
बड़ी अजीब गल है, गुरु ने कुछ भी बाणी च लुको के नहीं रखे, पर यह भी अजीब गल है कि असं उस तक पहुंचे ही नहीं जो गुरु ने सानू दसा है। असी बाणी पढ़ी बड़ी श्रद्धा नाल, भावना नाल सुनी, गुरबाणी के पाठ किए, पाठ करवाए, सत्संग सुनते रहे, कीर्तन सुनते रहे, कीर्तन सुन के भावें सानू उन्हां अर्थ बहुत उन्हां दे नहीं सी शब्दों का, फिर भी असी झूमते रहे। ते जदों उसकी गल आई ईश्वर की, उन्हें पावन की गल आई, उत्थे आके असी खो गए, फिर असी गुआच गए धन विच, पदार्थां विच, पुत्रां धीआं माया विच गुआच गए, सानू ईश्वर का पता ही ना चलिया, असी सोचिया ही नहीं उस गल नू कि गुरु साडा जिहड़ा इह गल कहिंदा है कि देही मैं इसका विश्राम, तो मैं कि उसनू चाहुंदा हाँ, ते जे मैं चाहुंदा हाँ तो मेरा फर्ज बनता है मैं अपनी देही विचों उसनू खोजा, क्योंकि गुरु यह गल कह के गया है कि वह तेरे ही शरीर में है, तेनों अपने अंदरों ही मिलेगा, अपन जो गरीबान में सिर नीवा कर देख, तेरा गुरु तेनों बाणी में यह गल कह के गया कि सब किस करना है, बाहर नाही बाहर टोला है सो परम पुराही, गुर प्रसादी जिनी अंतर पाया सो अंतर बाहर सुहेला जीव। तेरे गुरु ने ऐसे बचन तेन बाणी च कह ले कि कर ही माहे अमृत भरपूर है, मन मुखा साध न पाया, जब कस्तूरी मिर्ग न जाना, ब्रह्म दा भरम भुलाया, अमृत तज बिख संग्रह करते आप खुआया, गुरमुख विरले सोझी पई तिना अंदर ब्रह्म दिखाया, अमृत एको शब्द है गुरमुख नदरी आया, पर तू किथे जलेगा धंधा करते हैं निफल जन्म गवाया, सुखदाता मन न वसाया, नानक नाम तिना को मिलया जिन को तुर लिख पाए। जिहदे मत्थे ते निरंकार ने तुर तो लिख लिखिया कि ए नाम नू प्राप्त करेगा कोई कसम, असी अपनी हिम्मत नाल, अपनी अकल नाल, अपनी चतुराई नाल उसनू प्राप्त नहीं कर सकते। गुरु साढ़े ने साढ़े लिए पवित्र बाणी में सब कुछ लिख दिता है। सतगुरु पातशाह की बाणी पढ़ते हो सुखमनी साहब, बचन आते ने आप जपाए जपाए हर नाओ, आप गवाए सो हर गुण गाओ, प्रभ कृपा ते होए प्रकाश, प्रभु दया ते कमल विकास, प्रभ सो प्रसन्न बसा मन सोए, प्रभ दया ते मत उत्तम होए, सर्व निधान प्रभ तेरी मया, आपहु कछु न केनहु लया, जित जित लावो तित लगहि हर नाथ, नानक एक है कशुनाथ। फिर असी सोचिए कि की मैं कृपा तो बिना उसनों प्राप्त कर सकता हूँ, कि मैं अपने आप को इन्नी देर का बाणी पढ़ता हाँ, गुरु घर आता नमस्कार करता अरदासा करता, लोग मैनू गुरमुख कहते हैं, कि मैं अपने आप को जान लिया। तो जदों असी यह सवाल अपने से करांगे तो साढ़े अंदर, क्योंकि साढ़े अंदर एक ऐसा तख्त है जिन्हें उत्ते ईश्वर विराजमान है, ये वचन मेरे नहीं गुरु साहब की बाणी दे कि अंदर सच्चा तख्त है, मैं आपे करे न्याय। उस सच्चे तख्त के उत्ते बैठा निरंकार तुहानू इह गल कहेगा कि नहीं तू कभी भी नहीं जाने, तू इस पासे तुरिया ही नहीं, तू कदे सोचिया नहीं कि मैं जिस संसार विच रह रहा संसार की है, तू कदे सोचिया नहीं पुत्र धीआ मित्र रिश्तेदार साख संबंधी माता पिता ये कौन ने। गुरु की बाणी जरूर पढ़ता रहा, मात पिता बनता सुखबंध इष्ट मीत और भाई, पूर्व जन्म के मिले संजोगी अंत को न सहाई, मुक्त मार कंत लाल हीरा मनोरंजन की माया, हाह कंत बिहानी आवता कामे संतोख न पाया, पर पढ़ना भी हूं कोई ना कुछ पढ़ना, असी तो सोचते हाँ कि पढ़ना कुछ हो जाता है, पर पुछो ना जी बाणी पढ़ दो उस तो पुछो कि पढ़ना कुछ हो जाएगा। तो गुरु के गल बाणी कहना क्या पढ़ी है क्या बुनिया है क्या वेद पुराना सुनिया, पढ़े सुने क्या होई, जो सहज न मिले सोई, हर का नाम न जप गवारा, क्या सोचा है बार बारा, अंधारे दीप के चाहिए वस्त्र गोचर नहीं है, वस्त्र गोचर पाई घट दीप रह समाई। समझना पड़ेगा गल, अगर पाना चाहते हो, मैनू पता भी नहीं असी पाना चाहते, साढ़े कोई ऐसा नहीं है, जिन्होंने पाना होंगे उन्होंने कोई जरूरी नहीं,
जो गुरुद्वारे हैं उन्होंने कोई जरूरी नहीं कि वह किसी के पिछे लग के चलन, वो बस केवल गुरु का दामन पकड़ते हैं, गुरु का पल्ला पकड़ के गुरु की बाणी पढ़ के गुरु नाल जुड़ के उस जो पढ़िया है उन्होंने पढ़ते ही नहीं मेरा उन्होंने मानते हैं। असी सारे ये दावा करते ना कि असी गुरु ग्रंथ साहब तो बिना किसी को नहीं मानते करते हैं, पर मैं थोड़े तो सवाल करके कहना किसी गुरु ग्रंथ साहब को नहीं मानते, जे हम मैं सिद्ध ना करा है जी तो तुम उतने बाहर तक मैं जा नहीं देना, भाई साहब ठहरो तुम कि कहता भी गुरु ग्रंथ साहब मानते हैं, तो मैं ये गल तुम दसनी पेगी भी किमें नहीं मानते। मैं थोड़े तो सवाल करके पुछदा कि गुर सिखो मैनू एक गल का जवाब दो भी मनना की हों कि अज असी नोटा के ढेर लाए ने मनना है क्यों है ये मनना इसनों कहते हैं चंगे रुमाले भेटा कर देने चंगा वड्डा स्थान बना देना सोना चढ़ा देना लंगर लाने ये मनना है जां गुरु दे हुक्म नूं समझ के उहनूं मन लैणा मनना है। तुहानूं इह कहना पैगा कि हाँ गुरु दे हुक्म नूं मनना गुरबाणी कहै सेवक जन मन है प्रतख गुरु ने सतारे वह मनना है। पर अज तक साढ़े विच कोई ऐसा गुरसिख मैं कई बार सतगुरु सच्चे पातशाह दया करके मेरे ते लखां लोकां दे इकट्ठ विच बोलण दा मौका भी बख्शिश करदे ने, मैं उत्थे भी सिखां नूं हथ जोड़ के बेनती करदा कि कोई साढ़े विच ऐसा गुरसिख है जिन्हें अपने जीवन में अज तक गुरु की केवल एक गल मनी है, केवल एक साढ़े च है सारे जिहड़ा कहे जी मैं आ अपने जीवन में लागू की है मैं आ एक गल मनी है, जां कहे मैं झूठ नहीं बोलता है मैं मनिया हो मैं मर जावगा कट जावगा पर झूठ नहीं बोलांगा तबाह हो जावगा झूठ नहीं बोलना मैं निंदा नहीं करांगा मैं पराया बुरा नहीं जित मनने वाली गल है ना। तो जे असी अज तीन एक मनी नहीं गुरु की फिर असी गुरु ग्रंथ साहब को किवें मनते हैं, फिर असी जो कुछ असी करते हाँ ये जे गुरु के बचन ने वो की ने उन्होंने सुनो। गुरुदेव पिता कहते सेवक सिख पूजन सब आवै सब गावे हर हर उत्तम बाणी, और सतगुरु कहते ने गाव्या सुनया तिनका हर थाए पावे जिन सतगुर की आग्या सत सत करमा। गाना तो सुनना ईश्वर उन्हों का थान पाँदा है जे सतगुरु के हुक्म मनते हैं, और गुरु साहब जी की पवित्र बाणी में तुम सुनते हो कि हुक्म मनना होवे प्रवान ता खसमै का महल पाए सी खसमै भावै सो करे मनो चिंदिया सो भाव पाए सी तां दरगाह पैदा करे सी। पर अफसोस तो इस गल का कि असी मनिया ही कदे याद रखो ईश्वर नू जानना या ईश्वर नू समझना या ईश्वर की प्राप्ति करनी कोई बहुत सौखी गल नहीं बहुत औखी। जदों सतगुरु ते सवाल होया कि सब तो औखा काम दुनिया का किहड़ा है तो सतगुरु ने ना क्या दुकान करनी औखी ना क्या नौकरी करनी औखी ना क्या बिजनेस करना औखा है सौदागरी करनी औखी है खेती करनी औखी है। तो गुरु साहब जो बोले तो कह लगे आखण औखा साचा जे कोई औखी गल है तो वह है ईश्वर दे नाम नू जपना उहदे नाल संबंध पैदा करने उहदे नाल जुड़ना। तो असी किन्ने जुड़ गए मैं तो कई बार हैरान हूं कि असी नाम जपते लोग सानू देखते नाम जपते बाणी पढ़ते संगत करते हैं सेवा करते हैं पर साढ़े अंदर जो कोई जाएगा तो झूठ तो सवा साढ़े अंदर है ही नहीं, जो कुछ है वह दिखावा है बाहर बाहर सब कुछ है जियो मैले बाहरों निर्मल बाहरों निर्मल जियो तो मैले। तो साढ़ा हाल क्यों है कि जन्म जुए इतना व्डा रोग लगा मरण मनो विसारिया वेदा मैं नाम उत्तम सो सुना ना ही फिर जो मैं तालिया कह नानक जिन सच तजिया कूड़े लागे इन्नी जन्म जुए हाले। असी अपने इस मनुखा जन्म न संसार रूपी जुए में हार के इतों जा रहे हाँ, सानू यह पता ही नहीं कि सब तो जी चंकी चीज़ है वह असी त्याग दी। गुरु साहब जी ने बाणी वचन कह के चार पदार्थ लै जग आया शिव शक्ति घर वासा पाया
एक बसारे तां पिणहारे छंदले नाम विसारा है। जे चारा वस्तुआं विच्चों एक वसार दित्ती तां संसार दे पिण चों हार के चले जाएगा, पर इस अन्ने ने तां नाम ही विसार दित्ता। नाम सब तो श्रोमणी है, नाम सब तो उच्चा है, नाम जप के जो चाहो प्राप्त हो सकता है। पर अफसोस इस गल दा कि जे सानू यकीन होवे कि नाम नाल प्राप्त होता है। जे तुहाडे ते सवाल करके पुछिया जाए तुसीं की चाहुंदे हो, जे कहोगे धन तो मैं सवाल करांगा वी धन की करना, तुसीं कहोगे सुख मिलेगा करना, यही कहोगे पुत्र चाहीदा क्यों सुख सुख मिलेगा, इस्त्री चाहीदी है सुख मिलेगा, पति चाहीदा सुख मिलेगा, मकान चाहीदा सुख मिलेगा। जो मैं सतगुरु नूं पुछदा महाराज जी ये सारे सुख दे साधन जिहड़े गुरसिक दस रहे ने ही ने, तुम्हारे कहना नहीं जिठा सब संसार सुख ना नाम बिन तन तन हो सी शार जाने कोई जन। जदों गुरु बोलदा कहना सिमरो सिमर सिमर सुख पावो, कल कलेश तन माए मिटावो, सिमरो जस सम भरे कै नाम जपता ग्रंथ अनेका, वेद पुराण सिमरत सुधाक्षर इन्हें राम नाम देखा कर, इनका एक जब जीव सावे ताकि महिमा गनी ना आवे, जिठा सब संसार सुख ना नाम बिन तन तन हो सी शार जाने कोई जन। जेड़े सुख है ईश्वर का वो केवल तो केवल ईश्वर के नाम में है, नाम तो बिना कितने कोई सुख नहीं। गुरु नानक साहब पूछोगे तो सतगुरु पातशाह कहते सुख ना ही बहुते तन खाटे, सुख ना ही पिखे नृत नाटे, सुख ना ही बहुत देश कमाए, सर सुखा हर हर गुण गाए। जिन्हें सुख ने वो सारे के सारे सुख ईश्वर के नाम में है। नाम तुहाडे अंदर है, नाम का निवास तुहाडे अंदर है, पर इस शरीर नूं खोजना पएगा। ये जरूरी नहीं कि तुसीं वाहगुरु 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 करो तो ता ही खोज पाओगे। तुहानूं गुरु साहब ने दस दिता कि ईश्वर तुहाडे अंदर है, जगह दस दिती भी है इस जगह ते टिकाणा है उहदा। ते जे असीं ना खोजांगे, उन्होंने तो कह दिता भी जो खोजा है सो पावे, खोजना तो असीं है। तो जे तुसीं ये जरूरी नहीं कि वाहगुरु करो, तुसीं ध्यान करो इस गल का कि मेरा गुरु मैनू ये गल कहता है कि ओ अकाल पुरख वाहगुरु सहभंग है, सहभंग सहभंग का मतलब है सुते सिद्ध प्रकाश रूप। जिथे गुरु साहब ने उसका स्वरूप दसिया कि एक ओंकार सत नाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सहभंग सुते सिद्ध प्रकाश रूप है। जिन्हें भी उन्होंने देखा जिन्हें जिन्हें वैसटर्न कंट्रिया तुम रह रहे हो इन्हों लोगों ने कहा भी गॉड इज लाइट, तो गुरु साहब ने कहा सहभंग सुते सिद्ध प्रकाश रूप है, प्रकाश उहदे विचों निकलता है, उहदा प्रकाश सब में जोत जोत है सोए किसदा चानण सब में चानण होए, पर गुरसाखी जोत प्रगट होए। जदों गुरु की सिक्ख्या ले लो कि वह जोत तुहाडे अंदरों प्रगट हो जाऊगी, है तो तुहाडे अंदर ही, बस उस जोत नूं अपने अंदरों लभो, वो साढ़े अंदर विराजमान है, उन्हें लभो अखा बंद करके लभो भी वह लाइट कितने है। अखीर जदों ध्यान करोगे तो दिन ऐसा आएगा वो तुहाडे अंदरों प्रगट हो जाएगा। फिर गुजरा लदम लाल मथे ही प्रगट किया, सोई सुहावा थान जिथे प्रिये नानक जी तू उठिया, वो जगह सोहनी हो जाएगी जिथे ईश्वर का नाम जिहड़ा है जिस व्यक्ति के अंदर आ गया वो व्यक्ति की पहचान आ जाएगी कि नाम असी है। वो चेहरे विचों ऐसिया वेव्स निकलनगियां जदों तुसीं उस नूं मिलोगे तो गुरबाणी मुताबक आवै साहिब चित तेरियां भगतां डिठियां मन की कटिया बैल साध संग उठिया। जदों तुसीं उहनां दी संगत विच जाओगे उन्हों संत कहो उन्हों भगत कहो रब का प्यारा कहो, जदों की संगत में बैठोगे तो बाणी के बचन ने संत संग अंतर ब्रह्म मीठा नाम प्रभु का लागा मीठा, फिर तुहानू ईश्वर का नाम मिठा लगन लग जाएगा, चंगा लगेगा, तुहाडा मन करेगा नाम नाल जुड़न नूं नाम जपण नूं। एक दिन ऐसी ऐसा दिन आएगा जदों तुसीं शांत हो जाओगे, तुहाडे अंदरले विकार काम क्रोध लोभ मोह अहंकार आशा कृष्णा द्वेष वो सारे दे सारे जिवें गुरु पातशाह ने बचन कहे ने दस वंजो किर विखो करता खराया, वो सारे किर विख तुहाडे इस शरीर नूं तुहाडे अंतशकरण नूं छड्ड के
ये तो चले जाएंगे क्योंकि करता प्रकट हो जाएगा। गुरु कृपा करें असी इस सारी विचार को समझ सकिए, गुरु पासों प्राप्त कर सकिए। जिथे समाप्ति है पावन बाणी की विचार करदे हुई भुलां गुरु के दर का कूकर जान के साथ संगत अपने दर का पेखारी जान के माफ कर देनियाँ। बचन उपदेश गुरु का जान के हृदय वसाना ताकि दास का अते आप जी सारे का जो गुरु की हजूरी गुजारे इस समय है वो लेखे में पै सके, जिस नाल असी हो जाइए तेरे लोग सुखी है और लोग सुहेले, नानक हर प्रभ आपे मिले। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।